वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज फिर हम लेकर आ रहे हैं दूसरा चैलेंज। तो 2 केजी ग्रेप्स, 10 पैकेट्स डार्क फैंटासी बिस्किट, 2 पैकेट 50-50 बिस्किट। आज मैं ये ख़त्म कर पाऊँगी या नहीं पता नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूँगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
ज़्यादा खाने से नींबू का जैसा खट्टा हो गया है। अभी मेरे पास लास्ट बचा है और इतना है, पता नहीं मैं कैसे खाऊंगी। लगता है मैं कल से कुछ भी नहीं खा पाऊंगी, क्योंकि मेरा टीथ एकदम कुछ भी चबाने के लायक नहीं हुआ है। अब मेरे पास इतना बचा है, देखती हूँ मैं इसको ख़त्म कर पाती हूँ कि नहीं, क्योंकि ये ऑलरेडी खाता ही नहीं, क्योंकि ये तो ठंडा भी है, क्योंकि फ्रिज से अभी निकाला है। देखिए कोल्ड भी है और पता नहीं इसको मैं खा पाऊंगी या नहीं, देखते हैं। 2 केजी ग्रेप्स में अभी इतना बचा है, विथ कोल्ड और खट्टा भी है, तो देखते हैं इसको मैं ख़त्म कर पाऊंगी या नहीं। अभी ये तो खाया है, लेकिन लास्ट ये बचा है। खाते खाते मेरा पेट भी फूल गया और खट्टा भी लग रहा है। देखती हूँ मैं इसको ख़त्म कर पाती हूँ या नहीं, लेकिन कोशिश करूँगी। फाइनली मैंने आज का चैलेंज कंप्लीट किया। अभी ये इतना बचा है, ये मुझसे नहीं हो रहा है क्योंकि ये ख़राब भी हुआ है। ये देखिए, तो मैं इसको नहीं खाना चाहूँगी, ये ख़राब हुआ है। तो आज का चैलेंज मैंने कंप्लीट किया है। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, कमेंट्स कर देना और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना।